यही वो जहन्नम है जिसे गुनहगार लोग झुठलाते थे। वो दोजख और खौलते हुए गर्म पानी के दरमियान घूमते फिरेंगे। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे? और जो शख्स अपने परवरदिगार के सामने खड़े होने से डरा, उसके लिए 2 बाग हैं। तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे? उन दोनों में बहुत सी शाखें यानी किस्म किस्म के मेवों के दरख्त हैं।